क्या आपने कभी सोचा है जिस खिलाड़ी के लिए कभी स्टेडियम गूंजता था, जिसके एक छक्के पर लाखों लोग खड़े होकर तालियां बजाते थे, उसकी जिंदगी के आखिरी पन्ने कैसे लिखे जाते हैं। हम बात कर रहे हैं भारत के पूर्व क्रिकेटर सलीम दुर्रानी की। हाल ही में मुंबई की सड़कों पर एक महिला भीख मांगते हुए मिली। उन्होंने खुद को उनकी पूर्व पत्नी बताया। पहचान रेखा श्रीवास्तव के रूप में हुई। एक एनजीओ ने मदद करते हुए जाँच की और उनकी बेटी तक पहुँच बनाई। 2023 में सलीम दुर्रानी का निधन हो गया और उनके जाने के बाद ये खबर सामने आई। सवाल ये नहीं कौन सही है या गलत, सवाल ये है क्या हम खिलाड़ियों को सिर्फ तब तक याद रखते हैं जब तक वो मैदान में खेलते हैं। मैदान से बाहर आते ही क्या उनका सम्मान और सुरक्षा भी खत्म हो जाती है। ये किसी एक परिवार की नहीं, हमारी संवेदनशीलता की कहानी है, क्योंकि तालियां सिर्फ जीत के लिए नहीं, सम्मान पूरी जिंदगी के लिए होना चाहिए। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना।